Audio Jungle. Audio Jungle. हरदोई में पुलिस ने पकड़ा अवैध शस्त्रों का जखीरा, फैक्ट्री संचालक सहित 3 गिरफ्तार। उत्तर प्रदेश में अपराधियों के खिलाफ पुलिस का ऑपरेशन क्लीन अभियान रंग लाता दिख रहा है। हरदोई में पुलिस ने अवैध शस्त्र फैक्ट्री का भंडाफोड़ किया है। पुलिस ने हिस्ट्री शीटर अवैध फैक्ट्री संचालक व उसके 2 साथियों को गिरफ्तार किया है, जिनके कब्जे से भारी संख्या में अवैध असलों का जखीरा बरामद किया है। पुलिस ने इनकी निशानदेही पर निर्मित अर्धनिर्मित असलों के साथ ही अवैध असलहे बनाने के उपकरण भी बरामद किए हैं। असलों की बिक्री गैर जनपदों में आश्राम की बिक्री करते थे। उत्तर प्रदेश के हरदोई जिले के थाना पाली पुलिस के पहरे में खड़े यह कस्बा व थाना पाली के मोहल्ला बेनीगंज के रहने वाले संजय शुक्ला, राजकुमार और वीरेंद्र शुक्ला है, जो लंबे अरसे से असलहे बनाने और गैर जनपदों में उन्हें बेचने का काम करते थे। पुलिस ने गिरोह के सरगना हिस्ट्री शीटर संजय शुक्ला के साथ उसके साथियों को भी गिरफ्तार किया है। इस बारे में पुलिस का कहना है कि अवैध असलों के बिक्री किए जाने की सूचना मिलने पर मुखबिर की सूचना पर एक बाइक पर सवार 3 लोगों को रोककर तलाशी ली गई तो तीनों के पास अवैध असलहे निकले। पूछताछ के दौरान संजय शुक्ला के घर से अवैध असलों का भारी जखीरा बरामद किया। तलाशी के दौरान इनके पास से एक पिस्टल, 1 रिवाल्वर, 5 अधर में बने तमंचे, 1 नवी 12 बोर बंदूक, 12 तमंचे, 1 भट्टी, 1 बुलेट गाड़ी, 32 बोर के 2 कारतूस, 315 बोर के 3 विश्व जिंदा कारतूस, फैक्ट्री के कल पुर्जे और 1 बुलेट मोटरसाइकिल बरामद की है। पूछताछ के दौरान पता चला है कि संजय शुक्ला हिस्ट्री शीटर बदमाश है और इसके साथियों के खिलाफ भी मुकदमे दर्ज हैं। यह सभी मिलकर संगठित रूप से गिरोह बनाकर गैर जनपदों व जनपद के अलग अलग क्षेत्रों में बिक्री करते थे। जी, थाना पाली क्षेत्र में आज एक बहुत बड़ी शस्त्र फैक्ट्री का भंडाफोड़ किया गया है। इसमें हमारी सर्विलांस टीम भी पहले से लगी थी, उनके पास सूचना थी, सूचना पे कल जब घेर करके एक मोटरसाइकिल उन लोगों को पकड़ा गया तो उन्होंने अपने नाम संजय शुक्ला, राजकुमार और वीरेंद्र शुक्ला बताया और पूछताछ के बाद उन्होंने बताया कि संजय शुक्ला के घर में अंदर तहखाने में भट्टी चल रही है जिसमें भारी मात्रा में अवैध कारतूस और अवैध असले पकड़े जा सकते हैं। तो वहाँ इस सूचना पर जब टीम ने वहाँ धावा बोला तो वहाँ पे फैक्ट्री के बहुत सारे उपकरण और तकरीबन 20 बने वेपन बरामद हुए, जिसमें से 5 तो बने हैं और बाकी सब बने हुए असले हैं, जिसमें एक कंट्री मेड पिस्टल, एक कंट्री मेड रिवॉल्वर, एक 12 बोर की बंदूक और तमंचे 315 बोर के शामिल हैं। कुछ कारतूस भी मिले हैं। उल्लेखनीय ये है कि तीनों गुप्तों का बहुत लंबा चौड़ा आपराधिक इतिहास है। तीनों के खिलाफ 8-8, 10-10 मुकदमे हैं और जो इसका मुख्य गुप्त है संजय शुक्ला, उसके 2 साथी भी भागे हुए हैं जो बनाने में उसकी मदद करते थे। संजय शुक्ला के विरुद्ध 2009 में एक डकैती का भी मुकदमा